नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रवीण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल देसी इलाज। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के घंटे को दबाना ना भूलिए। दोस्तों, आज की इस नई वीडियोज़ में हम आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं, जैसे कि सर्दी, खांसी, जुकाम, इसको कैसे ख़त्म करें। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों को देखा है दोस्तों, सर्दी, जुकाम, खांसी रहती है अधिकतर, इसलिए वो अपना घरेलू नुस्खा अपनाएं। उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इस दवा से दोस्तों एक या 2 दिन में आपका जुकाम, खांसी दूर हो जाएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको गुड़ लेना है। गुड़ यानी कि मिठाई, जो हम अपने रोज़ दैनिक उपयोग में लाते हैं। और दूसरा जो है, प्याज हमें लेनी है दोस्तों, प्याज की 1 गंठी। और इसके लिए हम खाना कैसे है, सुबह को उठकर खाली पेट एक बार मतलब प्याज खानी है, उसके बाद में मिठाई खानी है, समझे। ऐसे ही इसी प्रकार से आपको खाना है। थोड़ा सा प्याज खाना है, थोड़ा सा मिठाई खाना है। ऐसा प्रतिदिन आपको करना है दोस्तों। ऐसा 2-3 दिन आपको करना है लगातार। गुड़ और प्याज को खाना है दोस्तों एक साथ। ऐसा करने से आपको 2-3 दिन में सर्दी जुकाम से बहुत ही आराम मिल जाएगा दोस्तों। 2-3 दिन में आप पूरी तरह से जुकाम से ठीक हो जाओगे दोस्तों। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए प्लीज़, और कमेंट करके बताइए हमें वीडियो कैसा